हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? पिछले वीडियो में हमने सीखा साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट्स अर्थात अक्षरों की ध्वनियाँ। तो इस वीडियो में हम उसी का पार्ट 2 अर्थात भाग 2 सीखने जा रहे हैं। तो चलिए आगे सीखते हैं। नंबर 2, ई की रसई दीर्घई ए ध्वनियाँ होती हैं। ई रसई ध्वनि में बिहोल्ड देखना, बिगिन प्रारंभ करना, इंग्लिश अंग्रेजी, इलास्टिक लचकदार। ई की दीर्घई ध्वनि में ही वह पुरुष के लिए, मी मुझे, सी वह स्त्री के लिए, रीगल शाही। ई की ए ध्वनि में हेयर यहाँ, हियर यहाँ, दे वे, व्हेयर कहाँ, देयर वहाँ। नंबर 3, आई की रसई दीर्घई आई आय अन ध्वनियाँ होती हैं। आई की रसई ध्वनि में इनसाइड अंदर, इनकम आय, इन में, इनटू अंदर। आई की दीर्घई ध्वनि में यूनिक अनोखा, इंट्रीग षड्यंत्र, अचीव प्राप्त करना, रिसीव प्राप्त करना। आई की आई ध्वनि में राइट सही, माइट शक्तिशाली, फाइट लड़ना, काइट पतंग। आई की आए ध्वनि में हायर किराए पर लेना, फायर आग, डायर भयानक, मायर दलदल। आई की अन ध्वनि में फर्म पक्का, फर्स्ट पहला। तो ये था दोस्तों पार्ट 2 अथवा भाग 2। तो कैसा लगा यह वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद दोस्तों। जय श्री कृष्ण, जय हिंद।